हॅलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लँग्वेज नमस्कार मुलांना शुभ प्रभात आपण आज येत आठवे मधील धडा चौथा सावलीतून जा आणि सावलीतून ये हा करणार आहोत हा धड़ा मैं दोन भाग डिवाइड किया है क्यों तो टू पार्ट में डिवाइड किया है क्योंकि पूरा एक पार्ट फोर्टी मिनट्स प्लस का वीडियो बन जाता है और इट इज वेरी बोरिंग टू सी अ वीडियो विच इज फोर्टी मिनट्स लॉन्ग तो इसीलिए मैंने उसको दो पार्ट में डिवाइड किया है सो लेट्स स्टार्ट विद फर्स्ट पार्ट ऑफ चैप्टर फोर यह जो वो स्टोरी ली गई है जो उनका उनके ऑथर है सुह जोशी ओके okay, ये फेमस राइटर है और ये जो स्टोरी uh, है बेसिकली यहाँ पे मोठा शत्रु लेजीनेस इज अ मेजर एनिमी ऑफ ह्यूमन प्रोग्रेस सो क्या बताया गया है इस स्टोरी में तो हम ये देखते हैं सो लेट्स स्टार्ट एका गावत एक, एक खूब श्रीमंत मानूस होता श्रीमंत मीन वेरी रिच पर्सन वेल्दी पर्सन

तो जनरली आपने देखा होगा कि जो बहुत ही जीरो से सब कुछ बनाते हैं दे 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 आर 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 वेरी वेरी बिकॉज़ बिकॉज़ हैव द द बैड डेज डेज। एंड एंड नाउ नाउ ऑफ गुड सो दोन मुले होती, एक होता खूब आर्शी लेशीरा उठाप लेट इन द मॉर्निंग उशिरा लेट त्यानंतर ही मस्त लोळायचं एंड जस्ट लाय अराउंड डूइंग नथिंग लोळणे मीन्स रोल होना एक्चुअली लोळणे का अर्थ है रोल रोल होना ऐसे जमीन पे पर यहाँ पे मतलब हो जाता है कि वो जस्ट लाय डाउन नथिंग और बाकी कुछ करना ही नहीं है भूख लागली की जेवायचं काम करायचं ही वुड ईट ओनली व्हेन ही वाज हंग्री त्याला कामाचा भयंकर कंटाळा काम करायचा त्याला भयंकर कंटाळा

अभ्यास करायचा एक्सरसाइज करता था पढ़ाई करता था वडलांना त्यांच्या कामात मदद करायचा एंड हेल्प हिज फादर विथ हिज वर्क ओके सो अवी और रवि दो अपोजिट कैरेक्टर्स हमारे ये स्टोरी में है अवी आणि रवि दोघे ही आता चांगलेच मोठे झाले होते दोनों ग्रोन अप हो गए बड़े हो गए गणेश रावना आळशी अवीची खूप काळजी वाटायची So, राव को लगता था कि अरे ये तो अभी बहुत आलसी है इसका आगे जाके कैसे होगा सो so, वो बहुत थे अभी के बारे में आता ही जब बोल आफ्टर अच थॉट फाइनली डिसाइडेड टू कॉल बोथ हिज सन्स फॉर अ टॉक चलो बात करते हैं अभी रवि अरे बरेच दिवस मैं विचार करते हैं आई हैव बीन थिंकिंग अबाउट दिस फॉर लॉन्ग टाइम आता वाले आई एम गेटिंग ओल्ड नाउ जरा यात्रा करूत आई फील लाइक गोइंग ऑन अब यात्रा इसका जनरली मीनिंग मिलता है स्पिरिचुअल जर्नी जहाँ पे हम काशी जाते हैं या कोई रिलीजियस प्लेस जाते हैं तो उसे यात्रा कहते हैं स्पिरिच्युअल जर्नी होती है ये ठीक है बाबा इतना सगा कार विचार सो रवि बींग प्रॉम्प्ट उसे याद है ठीक है पापा तो जाएंगे पर इधर तो पापा सब कुछ देख रहे हैं आई एम जस्ट हेल्पिंग फादर विल मैनेज हियर दुकान सगल मी तुम्हारे सार्वजन टाकन आई विल डिवाइड द लैंड शॉप एंड एवरीथिंग इक्वली बिटवीन बोथ ऑफ यू दोगाने वाटे आदि संपत्ति साढ़ाई

गणेश आवानी हळूहळू आपली यात्रेला जाण्याची तयारी सुरू केली ही स्लोली स्टार्टेड प्रिपेअरिंग फॉर हिज जर्नी आपल्या संपत्तीचे दोन सारखे भाग करून त्यांनी अवि आणि रवीला दिले संपत्ती इज प्रॉपर्टी दोन सारखे भाग टू इक्वल पार्ट्स सो व्हाट ही डिड ही डिव्हाईडेड हिज प्रॉपर्टी इनटू टू इक्वल पार्ट्स अँड गव देम टू अवि अँड रवी जाण्यापूर्वी एक दिवस त्यांनी दोघांनाही जवळ जवळ बोलावून घेतले बिफोर लीविंग ही कॉल्ड वन डे बिफोर लीविंग ही कॉल्ड बोथ ऑफ देम एंड सेड अविरवी उदयवी लिगना रहे आई विल लीव टुमरो फॉर माय जर्नी जान्यापुर भी तुम चाची थोड़ा बोलाइसा है बट बिफोर लीविंग आई वांट टू स्पीक टू यू लिटिल थोड़ा लिटिल आपा प्लीज शेटी भांति दुकाना नेट संपादा पार्ट uh, तुम्हारा जो शेयर है प्रॉपर्टी का उसको अच्छे से संभालने के लिए ऑलवेज रिमेम्बर ऑलवेज रिमेम्बर द थ्री थिंग्स आई टेल यू ओके नीट सांभा नीट मीन्स प्रॉपरली को हो बाबा रवि ने विचार ल रवि आज व्हाट आर दो थिंग्स बाबा बाबा मीन्स फादर ओके okay? गणेश राव मनाले गणेश राव रिप्लाइड पहली गोष्ट फर्स्ट थिंग रोज सावलीतून कामाला जा आणि सावलीतूनच घरी या गो टू वर्क एव्हरी डे इन द शेड अँड रिटर्न होम इन द शेड सावली दुसरी गोष्ट रोज गोड खा सेकंड इट समथिंग स्वीट एव्हरी डे आणि तिसरी गोष्ट आजूबाजूच्या प्रत्येक गावात एक एक घर बांधा थर्ड इज बिल्ड वन हाऊस इन इच नियर बाय विलेज या तीन ही गोष्टी पालन तुम्हें के लिए तुम्हें सुखाने रहाल इफ यू फॉलो दिस थ्री थिंग्स यू विल लिव है ऐसे कह के गणेशराव यात्रेला यात्रे निगुन गए आफ्टर सेम दिस गणेशराव राव लेफ्ट फॉर हिस जर्नी सो तीन चीजें बताई गई है कौन सी कि आप आ, आ, आप रोज शेर में छाव चा, में काम को जाएंगे छाव में ही काम से आएंगे रोज गोड़ खाएंगे दूसरी बात मीठा खाएंगे और तीसरी चीज गोष्ठ आजू बाजू के हर एक गांव में आपका एक एक घर होगा so let's see. तो ये हो गया पार्ट वन हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे पार्ट टू तब तक आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और बोलिए हर हर महादेव